नमस्कार, आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड वट एवर यू डू। तो EPFO सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट के रिजल्ट के बाद और टाइपिंग टेस्ट से पहले एक लिंक आपको प्रोवाइड किया जाएगा। टाइपिंग टेस्ट से पहले उसमें आपको कुछ डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं उनके वेबसाइट पे। कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने होते हैं उसका लिस्ट यहाँ पे है। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो पहला जो डॉक्यूमेंट होगा वो होगा आपका मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का, जैसे कि ग्रेजुएशन लेवल का ये जॉब है तो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। हैविंग डेट ऑफ इशूज़, तो डेट ऑफ इशूज़ तो रहता ही है सर्टिफिकेट पे। दूसरा जो है वो डेट ऑफ बर्थ के लिए आपको अपना मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट या मार्कशीट अपलोड करना होगा। तीसरा जो है वो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, इसमें SC ST OBC NCL EWS सारे आ जाएंगे। और एनेक्सर जो है इस नोटिस के साथ अटैच है, किस फॉर्मेट में आपको चाहिए। एज रिलैक्सेशन सर्टिफिकेट बाय सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ एंड EPFO एम्प्लॉइज़, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज़ हैं या EPFO के एम्प्लॉइज़ हैं उनको अगर एज में रिलैक्सेशन लेना है तो उनको एज रिलैक्सेशन सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना होगा, अपलोड करना होगा। अगला जो है वो है सर्टिफिकेट ऑफ डिसेबिलिटी। ये दूसरा और तीसरा जितने टाइप के डिसेबिलिटी होते हैं उनका सर्टिफिकेट यहाँ पे दिया हुआ है। अगला जो है अगर कोई स्क्राइब यूज़ किया है एग्ज़ाम के टाइम में तो सर्टिफिकेट रिगार्डिंग फिजिकल लिमिटेशन। अगला जो है एक सर्विसमैन का है। उसके बाद से डिस्चार्ज सर्टिफिकेट फॉर एक सर्विसमैन। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट फ्रॉम एम्प्लॉयर फॉर सर्विंग एम्प्लॉय विथ डेट ऑफ अपॉइंटमेंट, यानी कि अगर आप पहले से कहीं जॉब कर रहे हो तो वहाँ से आपको NOC सर्टिफिकेट लेना होगा। उससे अगला है लीगल डॉक्यूमेंट इन केस ऑफ फॉर्मल चेंज ऑफ नेम, अगर आपने नाम में कोई चेंज करवाया है तो जैसे कि एफिडेविट हो गया, ऐसा कुछ सपोर्टिव डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। अगर आप डाइवोर्सी हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट देना होगा कि आप रीमैरिड नहीं हैं, आपने दोबारा शादी नहीं किया है। फाइल की जो साइज होगी वो 200 KB और फॉर्मेट ऑफ डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट्स आर अटैच्ड विथ दिस नोटिस। इस नोटिस के साथ सारे डॉक्यूमेंट के फॉर्मेट जो है यहाँ पे अटैच है, जिसको आपको मैच कर लेना है कि इसी फॉर्मेट में आपके सारे सर्टिफिकेट और डॉक्यूमेंट हैं। बाकी ये नोटिस 2020 की वैकेंसी की है, सेम ऐसा इस बार भी रहने वाला है। तो अपडेटेड रहिए, जल्द ही आपको आंसर की देखने को मिल जाएगा। 5 से 6 सितंबर को आपका आंसर की भी आ रहा है, जिससे सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी।